किसान हर रोज पपीते के पेड़ से पपीते तोड़ता था, लेकिन एक दिन उसे पेड़ में कुछ अजीब सा लगा, जैसे कोई उसके पपीते चुरा रहा हो। तो किसान चोर को पकड़ने के लिए झोपड़ी में छुपकर नजर रखने लगा। जैसे ही अगली सुबह हुई, तोता हर दिन की तरह आया और एक पपीता चुराकर उड़ गया। किसान चुपचाप उसका पीछा करता है। तोता उड़ते उड़ते अपने घर पहुंचता है और पपीता अपनी झोपड़ी में रख देता है। किसान समझ जाता है तोता मां बनने वाला है, इसलिए वो अपने आने वाले बच्चों के लिए खाना इकट्ठा कर रहा है। फिर एक दिन बहुत तेज बारिश होने लगती है। किसान दौड़ता हुआ आता है और तोते को अपने साथ ले आता है। तोते का घर पानी में बह जाता है। कुछ दिन बाद तोता अंडे देता है और फिर उन अंडों से नन्हे बच्चे निकलते हैं। किसान ये देखकर रोने लगता है। फिर भी किसी ने लाइक, शेयर, सब्सक्राइब नहीं किया।